अरे निक्कमो, पूरा दिन भाभी देवर खेलते रहते हो। जाओ मेरे लिए सुरीला गाना गाने वाली औरत ले आओ। बड़े भाई हम तो टॉप क्लास निक्कमे है रे, हमारे पास तो चवन्नी भी नहीं है, तो गाना गाने वाली कैसे लाएंगे रे? कोई बात नहीं छोटे, एक काम करते हैं, गूंगी औरत ले जाते हैं रे। मारे बाहर आ, देख तेरे लिए गाना गाने वाली ले आए हैं। अरे वाह रे, तुम दोनों तो लूट लाए रे। चल रे लड़की, मुझे एक अच्छा सा गाना सुना। ला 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 ला। हे भगवान, ये क्या ले आए रे तुम दोनों? अरे नालायको, तुम दोनों को मैं बेवकूफ लगती हूँ जो गूंगी लड़की उठा लाए। भागो बड़े भाई, वरना आज ये बुढ़िया दोनों का पिछवाड़ा लाल कर देगी रे।